So, very good morning to all of you guys. I hope you all are doing good and welcome back to my channel. तो यार अभी सीन कुछ ऐसा है भाई कि मैं जा रहा हूँ ट्रायम्फ के सर्विस सेंटर नारायणा दिल्ली में, क्योंकि अपनी बाइक में छोटी छोटी 3-4 प्रॉब्लम्स हैं यार, जो मतलब मैंने उनको दिखानी है, चेक करवाना है, क्योंकि इन फ्यूचर यार वो ना हमें भी परेशान कर सकती हैं। एक प्रॉब्लम तो ये है कि जो मैंने पिछली वीडियो में बोला था एंड करते हुए कि इसके ब्रेक में नॉइज़ नहीं आ रही है, तो वो अब फिर से आने लग गई है। वो मैंने चेक करवानी है। वो तो बहुत ज़्यादा एनोइंग हो रही है, बहुत ज़्यादा एनोइंग हो रही है वो वाली आवाज़। और सेकंड की एक तो आरपीएम इसका सेट करवाना है, और जो क्लच है वो ना यार बहुत ज़्यादा, ये देखो फ्री हो गया यार, बहुत ज़्यादा फ्री हो चुका है। तो ये चीज़ भी दिखानी है। जल्दी पहुंचना था, पर पहुंचूंगा तो तभी जब थोड़ा सा ट्रैफिक क्लियर होगा। प्लस मेरी भी गलती है यार, मैं लेट हो गया यार। उठा तो मैं जल्दी था, टाइम से ही था, पर कोई घर पे रिलेटिव आ गए थे, तो उसके बाद उनको मिल के फिर थोड़ी देर बैठ के मैं निकला यार। मैंने इसका डेमो भी बाइक जब चलाई थी, मैंने टेस्ट राइड ली थी बाइक की, तो उस बाइक में भी ना उन्होंने ट्रैक्शन हमें मतलब उस बाइक में पर्टिकुलर उस बाइक में ऑफ था। तो मैंने जैसे ही उसको पहला गियर डाल के, हमारी राइड स्टार्ट हुई टेस्ट राइड, तो मैंने जैसे उसको पुल करा, थ्रॉटल दिया, भाई बाइक यार ऐसे हो गई। और लिटरली उस टाइम से, मतलब उसी मोमेंट से कहूँगा मैं, बाइक से मुझे यार प्यार हो गया था और मैंने मन बना लिया था कि यार यही बाइक लेनी है यार मुझे। बाइक जब से आई थी ना यार, तो मैं क्या कर रहा था कि ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन करके ही मैं बाइक चला रहा था। अभी यार मैंने सोचा कुछ टाइम से कि यार चलना यार ट्रैक्शन, यार एक बार ही ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करके बाइक चलाते हैं यार, और डिफरेंस नोट करते हैं कि क्या सीन है। अगर आप चाहते हो कि यार इस पर भी एक मैं वीडियो बनाऊँ, तो ज़रूर कमेंट करना, बताना क्या डिफरेंस है उसमें। तो वो वीडियो के थ्रू मैं और अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो मुझे ना पता चला कि यार डिफरेंस है, फील हो रहा था पावर का। बाइक ना जब पुल ले रही थी, अच्छा अगर जैसे ही थ्रॉटल मैं दे रहा था, तो बाइक उस पर अच्छा एक रिस्पॉन्स दे रही थी, और पता चल रहा था कि हाँ यार डिफरेंस तो है। ये इनसेन यार, मैड, क्या पावर है यार मैन, क्या पावर है यार। बस हम पहुंच गए यार, अभी सर्विस सेंटर पहुंच रहे हैं, और यहाँ पे ना लाइन से हैं शोरूम्स। अभी पीछे BMW का था, आगे कावासाकी भी आएगा, सुजुकी, डुकाटी, सारे हैं, लाइन से हैं इधर ना इस रोड पे। और आगे फिर है ट्रायम्फ का, ये देखो कावासाकी, मैंने बोला था कावासाकी। ये अंदर बहुत प्यारी बाइक्स खड़ी हुई हैं। और ये आ गया अपना ट्रायम्फ का शोरूम, और इसी के पीछे है इनका सर्विस सेंटर। तो अभी तो वहीं जाना है मैंने। चलो यार, अभी पहुंच गया हूँ मैं सर्विस सेंटर, और इनसे बात करके फिर मैं बताता हूँ कि क्या सीन है। तो अभी बस वीडियो को मैं अभी यहीं पर ही थोड़ा सा पॉज दूंगा, और उसके बाद मिलते हैं। तो यार अभी सर्विस सेंटर से तो मैं निकल चुका हूँ, और 5 से 10 मिनट में ही हो गया सब पूरा काम ठीक। और अब देखो क्लच भी उन्होंने कर दिया सेट, वो यहीं से ही कर दिया था। मैं बस छेड़ नहीं रहा था यार कि यार कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए और ज़्यादा। और ब्रेक का भी वो कह रहे हैं कि जो ब्रेक नॉइस है वो बस थोड़ी बहुत आती है, मिट्टी की वजह से आती है, ज़्यादा कुछ नहीं था, हो गया बस, और ठीक कुछ भी नहीं था। एवं ही यार आया मैं इतनी दूर पर, चलो कुछ सीखने को ही मिलता है यार। तो अब चलते हैं घर की तरफ। एक चीज़ और यार, प्लीज़ तुम यार गाइस बताना यार कि मैं इसमें मतलब विंडशील्ड लगवाऊं या ना लगवाऊं बाइक में। प्लीज़ ज़रूर बताना यार। मैं मतलब ना बहुत ज़्यादा सोच रहा हूँ इस बारे में यार, लगवाने के लिए मेरा मन था। तो आप एक बारी प्लीज़ ज़रूर बताना यार कि विंडशील्ड लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए बाइक पे, इस पर कैसी लगेगी। उन्होंने ना आरपीएम का भी यही बताया था कि आरपीएम इसमें ना ऊपर नीचे हल्की फुल्की होती रहती है। वो इन्होंने तो यही बोला। देखो मुझे डोमिनार का भी एग्जांपल दिया इन्होंने, मैंने चलाई नहीं है डोमिनार। उन्होंने यही बोला कि डोमिनार में भी ऐसे ही रहता है, थोड़ा बहुत धीरे धीरे नीचे आती है आरपीएम इसकी। ऐसे नहीं है कि एकदम से नीचे आ जाए।
जैसे ये भाई एकदम से आ गए ना इधर, वैसी। तो ऐसा नहीं है कि एकदम से नीचे आ जाए, धीरे धीरे आती है। और आप अगर बाइक में हल्का फुल्का भी कुछ जैसे ठीक हो जाता है ना, तो आपको ऐसा लगता है कि एकदम नई हो गई है बाइक। चाहे आप जैसे वॉश करवा लो या मैं कहूँगा हवा भी डलवा लोगे ना आप अगर टायर में, तो आपको ऐसा लगता है कि बाइक एकदम नई हो गई है। मतलब बाइक, गाड़ी, कुछ भी आपका व्हीकल, वो एकदम टिच हो जाता है, नया हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे जाम लग गया हुआ भाई साहब। शुक्र है मैं इस टाइम भी नहीं आया, अभी जल्दी आ गया थोड़ा सा। देखो बंदे रॉन्ग साइड आ रहे हैं, इस जाम से बचने के लिए इस साइड, इस लेन से निकाल रहे हैं बंदे। कमाल है यार। भाई कुछ लोग ना इतना हॉर्न मारते हैं, इतना हॉर्न, कि यार उनके लिए तो ऐसा लगता है कि भाई एक ना अलग से चीट कोड लगा दो GTA वाला, कि उनका व्हीकल ना उड़ जाए सीधा। इरिटेट कर देते हैं भाई वो भी। अब क्लच भी एक अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अच्छा स्मूथ एकदम। पहले तो बहुत ज़्यादा वो हो गया था ना, सॉफ्ट हो गया था बहुत ज़्यादा, अब सही परफॉर्म कर रहा है क्लच भी। तो यार भाई लोग, चलो मैं अभी ज़रा टैंक फुल करा के घर जाता हूँ, खाना वाना खाता हूँ, उसके बाद आपको मिलता हूँ यार नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोग यार प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरे को ये विंडशील्ड लगवानी चाहिए या नहीं लगवानी चाहिए बाइक पे, कैसा रहेगा क्या है। और जो भी आपके डाउट्स हैं वो ज़रूर पूछना मुझसे। अच्छा लगता है यार आप पूछते हो, मतलब मुझे भी लगता है कि यार लोग ना वीडियो देख रहे हैं और बहुत क्यूरियस हैं वो भी बाइक के बारे में जानने के लिए। तो टिल देन यार, गुड बाय, टेक केयर एंड डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। गुड बाय।